आज एक न्यू वीडियो के साथ है आप लोग के साथ। आज हम पानी गर्म करने वाले हैं। दो ये है एक हीटर मशीन और ये 2 रुपया करके 4 रुपया का ब्लेड। आज हम देखेंगे कि इन दोनों में किस में ज़्यादा फास्ट पानी गर्म करता है। ये मशीन में पानी गर्म करके देता है फास्ट, या फिर ये हमारा देसी जुगाड़ से पानी फास्ट गर्म करके देता है। एक बराबर ना Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io.